काली खांसी को तुरंत कैसे ठीक करें, आइए जानते हैं इसके कुछ घरेलू नुस्खे और उपाय। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का घरेलू नुस्खे हेल्थ टिप्स इन हिंदी यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, काली खांसी को पर्टुसिस भी कहा जाता है। यह दोस्तों बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। दोस्तों, काली खांसी से प्रभावित व्यक्ति को खांसते समय कफ यानी बलगम आता है और सांस लेते समय सांस में से एक तेजी से पैनी आवाज आती है। इसी के साथ काली खांसी को हम कुकर खांसी भी कहते हैं, जिसके साथ हमारी आवाज भी काफ़ी बदल जाती है और काफ़ी तकलीफ होती है। यह दोस्तों काली खांसी किसी भी उम्र में हो सकती है। अगर आप काली खांसी से पीड़ित हैं तो इलाज के लिए अपने डॉक्टर से एक बार जांच जरूर करवाएं। साथ ही काली खांसी के शुरुआती लक्षणों में आप कुछ घरेलू नुस्खे अपनाकर भी इसे ठीक कर सकते हैं। इसी के लिए आज हम आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं ताकि आप घर बैठे कुछ नुस्खे और उपाय करके काली खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। नमस्कार, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं कैसे आप काली खांसी का उपाय कुछ घरेलू नुस्खे अपनाकर कर सकते हैं। नंबर 1 पर ही काली खांसी के उपाय के लिए आप अदरक का इस्तेमाल करें। दोस्तों, काली खांसी का इलाज करने के लिए अदरक काफ़ी मुख्य भूमिका निभाते हैं। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण भी शामिल होते हैं जो बैक्टीरिया का नाश करते हैं। इसके अलावा अदरक में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के भी गुण होते हैं जो कि इन्फेक्शन से लड़ते हैं और इसका इलाज है जो तेजी से अदरक कर सकता है। अदरक का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे, इसकी कुछ प्रक्रिया है वो भी आप जान लीजिए। सबसे पहले आपको 2 चम्मच अदरक का जूस लेना है और 2 बड़े चम्मच कच्चा शहद ले लेना है। अब इसका उपयोग आपको कैसे करना है, सबसे पहले इन दिनों आपको सामग्रियों को दोनों जो सामग्रियां हैं इन दोनों को मिला लेना है। मिलाने के बाद एक मिश्रण जो बनेगा उसे आप खा लें। इस उपाय को कुछ दिनों तक करने के बाद आप देखिएगा आपकी खांसी जो होगी वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। अब दोस्तों, कुकर खांसी जो है जिसे हम काली खांसी बोलते हैं, इसके लिए आप हल्दी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं जो कि काली खांसी का उपाय करने में काफ़ी मदद करते हैं। इसमें दोस्तों इसका इलाज करने के काफ़ी सारे गुण हैं जो कि हल्दी जो है काली खांसी को मिटा सकती है। इसका उपयोग आप कैसे कर सकते हैं वो भी आप जान लीजिए। सबसे पहले आपको कौन सी सामग्री का इस्तेमाल करना है। 1 बड़ा चम्मच आपको कच्चा शहद लेना है और 1 छोटा चम्मच आपको हल्दी ले लेनी है। इसका उपयोग आपको कैसे करना है, दोनों को आपस में मिला लेना है, फिर मिश्रण को खा लेना है। इस मिश्रण को आप पूरे दिन 1 से 2 बार खाइए। उसके बाद आप देखिएगा 2 से 3 दिन में आपकी जो काली खांसी जो है वो धीरे धीरे ठीक होने लगेगी। काली खांसी में नंबर 3 पर है लहसुन। दोस्तों, लहसुन में प्राकृतिक एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो बैक्टीरिया से लड़ते हैं, जिसकी वजह से काली खांसी आसानी से ठीक हो सकती है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है। तरीका इसमें है, सबसे पहले आपको 1 बड़ा चम्मच लहसुन का ले लेना है। आप चाहे तो रस निकाल कर लीजिए या फिर डायरेक्टली लहसुन लीजिए छीलकर। इसका उपयोग आपको कैसे करना है, 1 हफ्ते तक आपको पूरे दिन में लगभग 2 से 3 बार लहसुन का जूस पीते रहना है। लहसुन का टेस्ट आपको पूरे गले में मुंह पर रहेगा पूरे दिन भर, लेकिन इससे खांसी आपकी ठीक होगी। ये काफ़ी पुराना नुस्खा है जो सदियों से चला आ रहा है और 100% कारगर है। अब दोस्तों इसके लिए मैं आपको कुछ और नुस्खे बताता हूँ। जैसे कुकर खांसी को ठीक करने के लिए आप शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं, नमक का पानी पी सकते हैं। उसके बाद में आप चाहें तो मुलेठी खा सकते हैं और घिनों का इस्तेमाल कर सकते हैं और बादाम से भी खांसी ठीक हो सकती है। इसलिए इसके काफ़ी सारे टिप्स जो हैं वो जो नुस्खे हैं वो आप अपना सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हमने आपको 3 नुस्खे बताए हैं जो कि 100% कारगर हैं और आशा करता हूँ कि अगर आपको काली खांसी हो रही है, कुकर खांसी हो रही है और जिसे हम पर्टुसिस भी कहते हैं, तो अगर आपको इसे ठीक करना है तो आप इस नुस्खों का इस्तेमाल ज़रूर करें। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके अपनी राय दीजिए और घरेलू नुस्खे हेल्थ टिप्स इन हिंदी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।